हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। एक्चुअली अभी मैं एक 40 किलोमीटर ड्राइव करके आ रहा हूँ एक जगह से, एंड वही 90 to 100 करीब ड्राइव कर रहा था उसमें। तो ये चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरी अल्ट्रोस 1.5 साल पुरानी हो गई है। क्या मतलब जो इस कार में रेटलिंग साउंड की प्रॉब्लम है, जो थर्ड फोर्थ फिफ्थ गियर में आती है, वो प्रॉब्लम फिर कुछ देर चलाने के बाद फर्स्ट सेकंड में भी आने लगती है। अभी मैं एसी बंद कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं दिखाता हूँ, ठीक है, धीरे करके थोड़ा साइड ले लेता हूँ, ठीक है। धीरे किए 20 तक ले आता हूँ, देन सेकंड गियर लगा देता हूँ। सेकंड लगाया, अब देखना ना, साउंड सुनना। आप ईयरफोन लगा लो, सुनना। एक्सीलेटर दूंगा अब, थर्ड गियर। भाई बहुत इरिटेटिंग साउंड है ये, बहुत ज्यादा इरिटेटिंग है सही में। मतलब अगर ये साउंड ठीक हो जाए ना, तो फिर उसके बाद मैं कह सकता हूँ कि हाँ अल्ट्रोस भाई, इतना इंजन नॉइज नहीं आता इसमें। इंजन नॉइज बहुत कम है, 3 सिलेंडर भी है बट उतना नहीं आता है। बट ये जो साउंड आता है, रेटलिंग साउंड, बहुत बेकार है, लिटरली बहुत बेकार है। कुछ देर ड्राइव करने के बाद ऐसे ही आने लगता है, फर्स्ट सेकंड गियर में भी, तो और गुस्सा आता है। और कोई फेस कर रहा है जो फर्स्ट सेकंड गियर में कुछ देर चलाने के बाद आने लगती है, तो प्लीज कमेंट करके बताइए। थैंक यू सो मच।